तो गाइस ये है कोटद्वार की सने वाली नदी और पानी काफ़ी तेज़। भाई गोल्डन खाता हुआ हमारा। और दूध वाले भी रुके हुए हैं, क्रेन भी है यहाँ पे, हम भी हैं। और ये लौंडे मच्छी पकड़ते हुए, काफ़ी तेज़ पानी में। टैलेंट की कमी नहीं है भारत देश में भाई। मेरी तो ये समझ में नहीं आ रही कि गाड़ी बहन तो यहाँ से नीचे उतरती कैसी है। जैसे घेर के लाए ना।